इस वीडियो में हम जा रहे हैं हमारे मुबश्शिर साहब की फुटबॉल गेम में। ठंडा वेदर, खूबसूरत मौसम और बहुत ही प्यारे से एलमंड ट्रीज। एंड आफ्टर ऑलमोस्ट एन आवर हम पहुंच गए हैं हाई स्कूल जहां पे फुटबॉल गेम थी। सो बिफोर गेम ये हो रहा है यहाँ पे वार्म अप। अभी गेम स्टार्ट होने में काफ़ी टाइम था, सो वी जस्ट टुक अ कॉफ़ी ब्रेक। तो कॉफ़ी पीने हम आए हैं। इस जगह का नाम है लाइव्स ग्राइंड। बहुत ही मज़े की कॉफ़ी थी। वेरी नाइस एम्बियंस, वेरी नाइस एनवायरनमेंट। दे हैड वेराइटी ऑफ चॉइसेस इन द कॉफ़ीज, स्नैक्स, बहुत कुछ था। हमने ऑर्डर की कॉफ़ी और कुछ स्नैक्स। इन स्नैक्स हमने ऑर्डर किया था एवोकाडो टोस्ट, जो बहुत ही मज़े का था। So now we are again here in the stadium. गेम स्टार्ट हो चुका है। बहुत ही विंड थी, बहुत ठंड थी, बट वी हैव टू सी द गेम। इस गेम को एंजॉय करने के लिए इस गेम को समझना बहुत ज़रूरी है, जो अब मुझे थोड़ा थोड़ा समझ आ रहा है। सो टोटल 3 गेम्स थे, जिसमें एक टाई हुआ, एक जीत गए और एक हार गए। सो दिस वाज फन। बच्चा हैप्पी, माँ बाप हैप्पी। हियर वी गो बैक टू होम।